देखिए एक भगवान श्याम सुंदर की बनाई किसने आप रिकॉर्डिंग हो रही कभी जूम कर ले पूरा। उधर राजा कंस की जेल में भगवान श्याम सुंदर का अवतार जन्म होता है। देखें आप ए भादों की रात में ए जन्म हो गया, ए भादों की रात में ये जन्म हो गया। और अरे जेल में देवकी के ललन हो गया, जेल में देवकी के ललन हो उसने सुनाया श्याम स्वरूपा हो, टूटा सा मंगाया सूपा, उसने सुनाया श्याम स्वरूपा हो। कंस को मारने काल आ गया, अरे कंस को मारने काल आ गया, जेल में देवकी के ललन हो गया, देवकी के ललन हो गया, जेल में देवकी के ललन हो गया। अरे भादों की रात में जन्म हो गया, अरे भादों की रात में जन्म हो गया, जेल में देवकी के ललन हो गया, जेल में देवकी के ललन हो गया। टूट गए सब दिल के तारे, सो गए सब तेरे तारे हो। भगवान का जन्म होता है गोकुल के लिए जाते हैं,
तो जेल के ताले टूट जाते हैं देखे यहाँ टूट गए सब जेल के ताले और सो गए सब पहरेदार हो गोकुल नगरिया में धमाल हो गया गोकुल नगरिया में धमाल हो गया ये देव की ललन हो गया ये देव की ललन हो गया ये देव की ललन हो गया अरे भादों की रात में जन्म हो गया अरे भादों की रात में जन्म हो गया अरे जेल में देव की ललन हो गया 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 गुरु श्याम सुंदर भगवान की हेलो